we are having Riddhi Patarwal with us today, and now she needs no introduction because all of you are already very much aware with respect to her great success. Riddhi had qualified Himachal Pradesh Judicial Services with rank 8 in 2023 itself. And Riddhi, we welcome you on A Plus Law Academy today. And today you are having an interaction with the students and aspirants whosoever are now preparing for the next upcoming exam of Himachal Pradesh Judiciary, as well as for the other states also. So before starting with the session, let me give a brief introduction of Riddhi. Riddhi has graduated in pharmacy, and after that she is a postgraduate in pharmacy as well. And after doing her post-graduation in the pharmacy, she pursued her LLB. And after that, she was there and preparing for the competitive exams. And finally, because she was already preparing for judicial services, so now in her attempt in the Himachal Pradesh judiciary, she had cracked it. So first of all, from the complete family of A Plus Law Academy and all the aspirants who are there, it is a great success which Riddhi had achieved, because appearing in the top merit list and specifically with respect to the state as Himachal is. Like, Himachal is a small state. So it is itself a very proud moment for Riddhi, as well as for all the persons whosoever are associated with her, her family members, and we congratulate everyone. We congratulate everyone. So now Riddhi is in front of us, and I would like to ask Riddhi several things with respect to her preparation, how she pursued her this dream, that is from becoming a law student to a judicial aspirant, and now ultimately she is finally selected as a civil judge. So Riddhi, you can please come on the floor, and you may please start with your basic introduction. So first of all, thank you very much for such kind words, and I'm really honored ki in sabse interaction ho rahi hai. Ye sare obviously mujhse bahut zyada intelligent honge, bahut zyada inke paas knowledge hoga. So I'm really honored ki aapne itne sare kind words bole. Thank you very much, aur aapki guidance bhi bahut rahi hai sir interview ke liye bahut zyada. उसके लिए भी मैं बहुत बार थैंक यू बोल भी चुकी हूँ, और अभी भी मेरे पास सिर्फ ये दो ही वर्ड्स है थैंक यू, क्योंकि इससे ज्यादा मुझे समझ में नहीं आता कि अपना ग्रेटिट्यूड कैसे मैं शो करूँ आपको. बाकी इंट्रोडक्शन सर आपने मेरी दे दी सारी कि मैंने बी फार्मा किया है पहले, देन आई डिड माई एम फार्मा, एंड आफ्टर दैट एट लास्ट आई डिड माई LLB फ्रॉम डिपार्टमेंट ऑफ लॉज पंजाब यूनिवर्सिटी इन द ईयर 2019. उसके बाद से आई हैव बीन प्रिपेयरिंग फॉर जुडिशियल सर्विसेज basically mostly for Himachal Pradesh only. Yes. So Riddhi, as you had done your LLP from Punjab University, and then you were preparing for judicial services, right? So please tell all the candidates who are there and who will be watching this video after the session also, that what inclined you ki aapko judiciary ki taraf hi jana hai. थोड़ा सा इन बच्चों को थोड़ा सा बताएं, बिकॉज आपने पहले फार्मेसी में अपना अपना ग्रेजुएशन किया, देन यू डिड द पोस्ट ग्रेजुएशन इन दैट, देन यू इंक्लाइन टुवर्ड्स द फील्ड ऑफ लॉ. तो ये इतना जो आपने स्विच किया है वो उसको लेके आप इन बच्चों को बताएं, बिकॉज बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो ये समझते हैं कि हम अपना जो जो कॉम्पिटिशन का जो जो फील्ड है उसको किस स्टेज पे आके चूज करें, कौन सा राइट टाइम है उसको चूज करने के लिए, तो उसके बारे में आप थोड़ा सा इन सभी लोगों को बताएं. इंटरेस्ट लॉ में पहले भी था, थोड़ा फैमिली बैकग्राउंड भी है लॉ से रिलेटेड, बट इवेंचुअली थोड़े सब्जेक्ट्स आए थे ग्रेजुएशन के टाइम में, तो इंटरेस्ट थोड़ा और बढ़ गया. एंड पंजाब यूनिवर्सिटी का ही एंट्रेंस दिया था मैंने. 2016 में मेरी सिस्टर का एज अ डिस्ट्रिक्ट अटॉर्नी सिलेक्शन हुआ था, असिस्टेंट डिस्ट्रिक्ट अटॉर्नी. वहां से बहुत मोटिवेशन मिली थी कि नहीं, मुझे यहाँ जाना है. My father is also retired from this field. He is retired prosecution from the prosecution department. तो वहां से भी बहुत motivation था, interest भी था. तो मैंने slowly and gradually वो interest बहुत ज्यादा develop हुआ. फिर LLB का entrance दिया था, वहां पे join किया.
एलएलबी के दौरान इन सब बच्चों की भी हुई होगी इंटर्नशिप जैसे होती है हमारी, की कोर्ट में आपको जाना पड़ता है ऑलमोस्ट 15 डेज या 20 डेज का, वो हमारी भी इंटर्नशिप थी। उस दौरान जब कोर्ट में गए थे, आफ्टर वॉचिंग ऑल द लीगल प्रोसेस गोइंग ऑन, कोर्ट में क्या चल रहा है, कैसे चल रहा है, जजेस किस तरह से आगे अपना वर्डिक्ट दे रहे हैं या स्टेटमेंट दे रहे हैं, किस तरह से ऑब्जर्व भी कर रहे हैं, कुछ साइलेंट जजेस हैं, कुछ एक्चुअल में अपने ओपिनियन सामने दे देते हैं, वो बहुत इंटरेस्टिंग रहा सारी चीज कि किस तरह से आपको दोनों साइड को लेके एक आप क्रक्स निकालते हो उसका, आप किस तरह से सिफ्टिंग करते हो, वहां पे बहुत ज्यादा इंटरेस्ट डेवलप हुआ। और उस चीज में मैंने फिर सोचा कि नहीं, अब मुझे ये करना है। उस टाइम 2019 से फिर मैंने प्रिपरेशन स्टार्ट करी थी अपनी, सारे नोट्स बनाना शुरू करे जैसे भी था उस दौरान, जितना भी जहां से मुझे इन्फॉर्मेशन मिल रही थी अपने टीचर्स से जो वहां पे थे लॉ के दौरान, उनसे भी सारी इन्फॉर्मेशन लेके जैसे भी हुआ। फिर मैंने यही कहा था, मैंने घर पे भी यही कहा था, मैंने कहा मैं सोच रही हूँ कि मैं जुडिशरी के लिए करूँ, तो इधर से भी मोटिवेशन मिली ही मुझे, सारी एनकरेजमेंट मिली, कहते करो फिर पढ़ाई तो तुम्हें करनी है करो, वहीं से स्टार्ट किया। जी। सो रिद्धि, जैसे यू हैड ग्रेजुएटेड इन द ईयर 2019, यस। तो उसके बाद, क्योंकि आपका एग्जाम आपने भी 2023 में दिया है, तो फ्रॉम द लास्ट 4 इयर्स, है ना, बीच में कोविड का पीरियड रहा, और उस समय हाउ यू वर मोटिवेटेड विद रिस्पेक्ट टू द प्रिपरेशन? तो ये मेरा सेकेंड अटेम्प्ट था। फर्स्ट अटेम्प्ट ओके में इंटरव्यू तक गई थी, मैं 4 मार्क्स से रही थी, और मैं ये नहीं कहूंगी मैं फेल हुई थी, मेरा एक क्वेश्चन छूट गया था सीपी में 20 मार्क्स का। तो एज सुन एज द रिजल्ट केम, नो डाउट दुख होता है आपको, एज सुन एज द रिजल्ट केम आई वॉज वेरी श्योर कि ये मेरे वही 20 नंबर जो कम हुए हैं वही मेरे नंबर कम हुए हैं, उसके अलावा इंटरव्यू सब बढ़िया था, सब कुछ बढ़िया था। और जब हमारी मार्क लिस्ट भी आई थी तब आई वॉज वेरी श्योर कि हाँ, ये मुझे दिख रहे हैं कि मेरे सिविल लॉ 1 में मेरे मार्क्स कम है और इसी की वजह से। दैट डे मैंने डिसाइड किया था कि नहीं, अब उस तरह से प्रिपरेशन करना है कि मार्क्स कम ना हो, और जितना अच्छे से किया जा सकता है आंसर राइटिंग उतना अच्छे से करूं, बिकॉज सिविल लॉ का पेपर बहुत ज्यादा लेंदी आता है। तो उस तरह से आंसर राइटिंग टाइम के अकॉर्डिंग, इन अकॉर्डिंग टू टाइम, और ये अपना स्पीड प्लस हैंड राइटिंग की लेजिबल हो, कि ऐसा भी नहीं कि आंसर लिख दे और लेजिबल भी ना हो। 2020 में हुआ था वो एग्जाम ड्यूरिंग कोविड, उसके बाद से 2020 आई गेस दिसंबर दिसंबर में ही हुए थे शायद इसके भी एग्जाम्स, पर 2021 में रिजल्ट आया था इनका। फिर 2021 ऑनवर्ड्स मैंने यही प्रिपरेशन करी है, 2021 से लेके 2023 तक जितना टाइम हुआ उतना लिखते लिखते उतनी ही प्रिपरेशन करी है, और उसी के अकॉर्डिंग प्रिपरेशन करी है कि टाइम पे मैं आंसर्स लिख सकूं और वो पूरे आंसर्स लिख सकूं, क्वेश्चन छूटे ना कोई। सो रिद्धि, बिकॉज व्हेन यू आर प्रिपेयरिंग फॉर जुडिशरी, है ना, तो एक बहुत इट इज अ लेंथी जर्नी। ऐसे जितने भी हमारे बाकी के कैंडिडेट्स भी सेलेक्ट होते हैं, तो उन सभी का एक ही पॉइंट रहता है कि सर इट इज अ मैराथन। तो आपको एक एक लंबी जर्नी जो है वो करनी पड़ती है, और आपका डेस्टिनेशन तभी अचीव होता है व्हेन यू आर होल्डिंग द पेशेंस थ्रू आउट दैट पर्टिकुलर जर्नी। तो आपकी लाइफ में, बिकॉज एज यू स्टेटेड कि जब 2019 का जो एग्जाम हुआ था हिमाचल का, और उसमें बिकॉज ऑफ कोविड मार्च में आप फरवरी और मार्च के मिड में आपका प्रीलिम्स हुआ था, फिर आफ्टर द कोविड इट वाज पोस्टपोन्ड एंड देयर आफ्टर इट वेंट टू जी दिसंबर। तो उस दौरान भी बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट्स थे जो ये सोच रहे थे कि पेपर होगा नहीं होगा, फिर वो पोस्टपोन होता जा रहा था कंटिन्यूअसली, और कुछ एक कैंडिडेट्स ने उस समय प्रिपरेशन भी छोड़ दिया कि पता नहीं ये होगा भी कोविड के अंदर कि नहीं होगा। और जैसे आपने कहा कि उस समय आपका अटेम्प्ट अच्छा था, लेकिन इन द सिविल लॉ पेपर 20 नंबर का आपका सवाल छूटा, एंड डेफिनेटली बिकॉज द रिजल्ट्स वर नॉट इन द फेवर, तो कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि नहीं, ये फेवरेबल नहीं रहा, एंड अगेन यू कम बैक विद द सेम पोटेंशियल। तो वो कमबैक जो किया जाता है किसी भी एस्पिरेंट के लिए बहुत प्रॉब्लमेटिक होता है कि आप एक बार उस पॉइंट पे बहुत पास आके आपका सिलेक्शन नहीं हुआ, एंड अगेन यू हैव टू स्टार्ट विद जीरो बिकॉज आपको दोबारा से प्रीलिम्स मेंस और इंटरव्यू देना है। सो हाउ यू आर होल्डिंग दैट पेशेंस? थोड़ा मुश्किल रहा सर, काफी मुश्किल रहा, क्योंकि वो सारा सिलेबस दोबारा पढ़ना पड़ा और जो क्वेश्चंस दोबारा देखने पड़े कि यार ये तो वही क्वेश्चन था जो मैं छोड़ के आई थी और ये मुझे आता था। बट एज आपने कहा कि पेशेंस होल्ड करना पड़ा, तो मैंने यही सोच के होल्ड किया था पेशेंस की नहीं, अब जो पास निकल गया वो निकल गया, अब आने वाला मैं पिछले की वजह से तो खराब नहीं कर सकती। अब ये सोच सोच के कि मैं वो अच्छा कर सकती थी, उसमें टाइम गुजारने से बेटर ये है कि अच्छा कर ही लेती हूँ।
मैंने वही उसी तरह से अपने आप को होल्ड किया, बीच में डिमोटिवेट भी अपने इंसान खुद ही होता है सर कि हाँ, वो देख के कि भाई तुम्हें ये भी नहीं आता है कि तुम इतना भी नहीं कर पा रहे हो, तो वो खुद आए भी सिचुएशंस ऐसे बीच में, तो एक दो दिन ऐसे भी हो जाता था कि हाँ कुछ जा ही नहीं रहा है दिमाग में, बट इवेंचुअली वो आपको खुद ये कि कुछ नहीं करने से बेटर है कुछ कर लो, और कई बार जीरो से बेटर है कि एटलीस्ट 0.5% ही कर लो, तो खुद को भी ऐसे लगता है नहीं आपने कुछ प्रोग्रेस तो करी है। एक दूसरी चीज भी रिधि, मैं चाहता हूँ आप जितने भी एस्पिरेंट्स आपके साथ आज यहाँ पे जुड़े हैं कि हम हर बार जब भी हम अपने थ्रू आउट क्लासेस चलाते हैं, रेगुलर हमारे पास बच्चे लगातार बैचेस में बैठे रहते हैं, तो हर एस्पिरेंट को एक चीज समझना बहुत जरूरी है कि आपकी पढ़ाई में कंसिस्टेंसी का होना बहुत इंपॉर्टेंट है। बिकॉज अगर आप कंसिस्टेंट नहीं है, आप हफ्ते में 4 दिन पढ़ के 3 दिन छुट्टी कर रहे हैं, तो उससे कहीं ना कहीं यू आर लैगिंग बिहाइंड विद अदर कैंडिडेट्स, है ना। बिकॉज कॉम्पिटिशन के फील्ड में इट इज अ लेवल प्लेइंग फील्ड, सभी लोग बराबर उनको टाइम मिल रहा है और उसी टाइम में सबको अपना एग्जाम की तैयारी करनी है। सो हाउ कंसिस्टेंट यू वर, एक तो मेरा ये सवाल है, और इसी के साथ साथ एक दूसरा एक्सटेंडेड क्वेश्चन है, बिकॉज एज यू वर प्रैक्टिसिंग ऑल्सो, बिकॉज जब हम आपके इंटरव्यूज ले रहे थे, सो एट दैट टाइम यू स्टेटेड कि आप साथ साथ प्रैक्टिस भी कर रहे थे, तो प्रैक्टिस के साथ साथ प्रिपरेशंस को लेके आना, वो कितना चैलेंजिंग रहा आपके? तो कंसिस्टेंसी जैसे आपने कहा वो मेंटेन करनी ही पड़ेगी, अगर एक दिन का भी गैप पड़ता है तो फिर एक फ्लो टूट जाता है नेक्स्ट डे उस उतनी ही सिटिंग बनाने में, लाइक 7 to 10 आवर्स की, अगर आप 5 आवर्स की भी आप सिटिंग बना रहे हैं एक दिन में, आपने एक दिन का या 2 दिन का गैप दे दिया, तो वो तीसरे दिन उतनी सिटिंग बनाना मुश्किल हो जाता है, तो कंसिस्टेंटली उतना तो रखना पड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल अगर आप शाम को बैठ रहे हैं, 6 बजे का आपने टाइम रखा है कि हाँ आपने 6 से 10 बजे तक बैठना है, तो फिर आपको बैठना ही बैठना है। या फिर कई बार ऐसे होता है कि मैं रखती थी सर कि एक टॉपिक, मैंने ये एक टॉपिक आज इतने टाइम में मैंने करना ही करना है। फॉर एग्जाम्पल अगर सब्जेक्ट की हम बात करें तो सीपीसी का मैंने ये रखा था कि मुझे 1 वीक में सीपीसी करनी ही करनी है, बाय एनी मीन्स मुझे करनी है, तो अगर आपको करना है तो फिर आपको करना ही, उतना कंसिस्टेंटली आपको करना ही पड़ेगा। अगर आप 1 मंथ को 4 हफ्तों में डिवाइड कर रहे हैं, तो 4 सब्जेक्ट आप उस हिसाब से, डिपेंडिंग अपॉन कि आपकी स्पीड और आपकी मेमोराइजिंग पावर, कई बार आप स्लो भी हो जाते हैं, मैं भी कई बार स्लो हो जाती थी, 1 हफ्ता की जगह 15 दिन चले जाएगा कि हाँ भाई नहीं हुआ है, आप रुक गए हो तो वो 15 दिन जाएगा जाएगा, बट अगर आप कंसिस्टेंटली और उतनी डिटर्मिनेशन के साथ कर रहे हैं, तो 1 महीने में एटलीस्ट आपके 2 सब्जेक्ट उतनी अच्छी से हो सकते हैं कि आप आंसर प्रॉपरली विदाउट एनी लेकुना कर सकते हैं कंप्लीट। एंड सर सेकेंड आपका था कि प्रैक्टिस के साथ, इसका सर मैं बहुत बहुत ही ज्यादा थैंक यू है मेरे सीनियर मैम को, एडवोकेट बॉबी मराठा को, क्योंकि जब मैंने उनको ज्वाइन किया था आई गेस सर इन द मंथ ऑफ मई 2022 सर आई गेस, हाँ जी 2022 में, मई 2022 में मैंने उनको उसी दिन कहा था कि मैम मैं आई एम ऑल्सो प्रिपेयरिंग फॉर जुडिशियल सर्विसेज, तो डे द नोटिफिकेशन कम्स आई विल टेक सम टाइम आउट फॉर माई सेल्फ टू प्रिपेयर, मैं थोड़ा सा हो सकता है काम, वैसे कहते उन्होंने मुझे कहा था कि इट्स फाइन आपने हमें पहले ही बता दिया है, तो मैं पूरा आपके साथ कॉपरेट करूंगी, आप जितना प्रिपरेशन करना चाहते हैं करो, बट अभी अगर आपने ज्वाइन किया है तो यू विल हैव टू बी अटेंटिव इन द कोर्ट ऑल्सो एंड यू विल हैव टू लर्न ऑल द थिंग्स, मैंने कहा था कि हाँ मैं करूंगी, तो वहां जितनी देर में कोर्ट में होती थी उतनी देर में कोर्ट में मैम के साथ जितना मैं सीख सकती थी प्रैक्टिस में उतना मैंने सीखा है। आफ्टर कमिंग टू होम शी यूज टू गिव अस ड्राफ्टिंग एंड एवरीथिंग लाइक पिटिशंस एंड शी इज हैविंग मोस्ट ऑफ द मेट्रीमोनियल केसेस, तो वी यूज टू ड्राफ्ट पिटिशंस फॉर सेक्शन 39 एंड 9 एंड ऑल द मेट्रीमोनियल स्टफ एंड अ लिटिल बिट ऑफ रिटन आर्ग्यूमेंट्स, तो वो होता था कि मेरा 2 या 3 घंटा मेरे को घर आके उसमें निकालना है मैंने, और उसके बाद आई यूज टू स्टडी, तो रात का टाइम मोस्ट ऑफ द माई नाइट वॉज इन स्टडिंग ओनली, तो रात को मैं बैठती थी, नाइट आउल, आई एम अ नाइट आउल, तो मैं रात को 2-3 बजे तक बैठ के यही काम किया है मैंने कि अपनी कंसिस्टेंसी उस हिसाब से मैनेज करूं, और जैसे मैंने आपको कहा कि अगर मैंने सोचा है मैंने 1 हफ्ते में एक सब्जेक्ट करना है, तो वो मैंने किया सर, मेरे बाल सफेद हो गए पर मैंने किया है वो, जैसे भी किया है। So, रिति, जैसे अभी क्योंकि आपके साथ जो कैंडिडेट्स अभी जुड़े हैं ना, सो ये बहुत सारे ऐसे हैं जो अभी प्रिपरेशन ये मतलब स्टेज वन पे हैं कि इनके कुछ एक सब्जेक्ट्स हुए हैं कुछ नहीं हुए हैं, बट जिस तरीके से आपने 2019 में अपना LLB कंप्लीट कर लिया, आफ्टर दैट यू वर प्रिपेयरिंग फॉर जुडिशरी एंड नाउ आपने 2019 में फर्स्ट अटेम्प्ट देखे, मेंस तक आप इंटरव्यू तक पहुंचे, फिर उसके बाद अगेन यू अटेम्प्टेड एंड नाउ यू क्रैक्ड इट,
पहली चीज की देखो, जब भी जैसे कोई बड़ा सब्जेक्ट है, लाइक लेट अस से आपके पास आप सीपीसी पढ़ रहे हैं, तो सीपीसी अगर आप फर्स्ट टाइम रिवाइज कर रहे हैं तो इट इज नॉट पॉसिबल टू कंपाइल इट इन फर्स्ट 7 डेज, है ना। आपको पहली बार समय ज्यादा लगता है, फिर धीरे धीरे आपका जो टाइम स्पेन है वो कम होता है, और एग्जाम के पास आसपास पहुंच के आप तो सीपीसी 2 दिन 3 दिन के अंदर, कुछ आवर्स के अंदर भी खत्म करने की कैपेबिलिटीज डेवलप करते हो। तो द मेन पॉइंट विच वी ऑल्सो सजेस्ट टू द कैंडिडेट कि आपको कॉन्टिन्यूस रेपिटेशन, रिविजन और मेंटल रिविजन पे ज्यादा फोकस करना है। तो आप मेंटल रिविजन के ऊपर, मैं चाहता हूँ कि सारे एस्पिरेंट्स को बताएं कि मेंटल रिविजन की कितनी ज्यादा इंपॉर्टेंस है कॉम्पिटिशन को क्रैक करने के लिए। यस सर, मेंटल रिवीजन बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट है क्योंकि एक तरह से वो किताब ही चलती है आपके दिमाग में सर। बट सर जैसे आपने कहा कि एक बार में 1 वीक में नहीं होगा, ऑब्वियसली वो 1 वीक तो मेरा तब आया जब मैं ऑलरेडी 1 साल पूरा बे चुकी थी उस चीज को, 2 3 बार जा चुकी थी उस नोट से जो मैंने बनाए थे। तो वो कॉपी अपने आप दिमाग में घूमती है जो मेंटल रिविजन जिस हिसाब से चलता है उस तक पहुंचने के लिए। तो सर पहले इनको अपने आप से जो नोट्स बनेंगे ये अपने आप जो बनाएंगे, एक टॉपिक पढ़ा या जैसे आपसे ये गाइडेंस लेते हैं, आपसे गाइडेंस लेके जो आप इनको नोट्स देंगे थोड़े बहुत क्लास के बनेंगे ये अपने आप जैसे बनाते जाएंगे जैसे भी, फिर उसके बाद ये अपने आप जो नोट्स बनाएंगे, उसके बाद एक अपने वो आपकी गाइडेंस प्लस अपनी जो इन्होंने सेल्फ स्टडी करके नोट्स बनाए होंगे बेयर एक्ट से या बुक से, जो जिस भी चीज को ये रेफर करते हैं या ऑनलाइन जैसे भी ये रेफर करते हैं। थर्ड एक नोट्स इनके बनेंगे प्रॉपर आपके मिक्स होके, इनके मिक्स होके, बुक के मिक्स होके, जो प्रॉपर एक आंसर बनेगा जब वो एक बार हाथ से निकलेगा, दिमाग से निकलेगा, वो खुद इनके दिमाग में किताब बनेगी। और वो जो कहीं भी बैठे होंगे ना सर, तो उनको ये याद आएगा, हाँ ये मैंने टॉपिक देखा था, हाँ ये मैंने कहीं लिखा है। फॉर एग्जाम्पल सर मैं अपना एग्जाम्पल बताती हूँ, मेन्स में क्वेश्चन आया था अभी, रेस जुडिकाटा इन केस ऑफ को डिफेंडेंट्स एंड को प्लेंटिव्स, ये मैंने 3 बार लिखा था नोटबुक में। मुझे इसके केस लॉज इसलिए याद थे कि मुझे अचानक से ऐसे लगा यार ये थोड़ा सा डिफरेंट है, मैं इसका 2 पैराग्राफ लिख लेती हूँ। और मुझे लिटरली इतनी खुशी हुई उस क्वेश्चन को देख के पेपर में, क्योंकि मुझे वो बिल्कुल ऐसे ना नोटबुक याद आ गई कि मेरे सामने ये नोटबुक पड़ी है और इसमें मैंने ऐसे ऐसे लिखा है। तो वो एक चीज जब दिमाग में वो चीज घूमती रहेगी जो आपने डाली है लिखी है, तो अपने आप रिवाइज होती रहेगी और वो जरूरी भी है क्योंकि वो छप जाएगा आपके दिमाग में। क्योंकि आपने वो 2 3 बार एक ही सवाल लिखा है, तो वो कहीं ना कहीं आपके ज़हन में है कि मैंने ऑलरेडी प्रैक्टिस की है, तो इसके ऊपर मैं 2 पेज आराम से लिख सकती हूँ। जैसे अभी आपने रेस जुडिकाटा ऑन को डिफेंडेंट्स की बात करी, आप अगर इस टॉपिक को उतनी एग्जॉस्टिवनेस के साथ पढ़ चुके हैं, 2 3 बार आपने रिपीट किया, आपने हाथों से लिखा है, तो आपके लिए क्वेश्चन कोई भी डिफिकल्ट नहीं हो जाएगा, ठीक है। जी सिमिलरली एग्जाम में 2 तरीके के सवाल, जैसे इस बार का जो हिमाचल का पैटर्न रहा है वो नॉर्मली पहले से थोड़ा सा डिफरेंट रहा है ना, कि लास्ट टाइम या उससे पहले के जो पेपर अगर आपने भी देखे होंगे तो थोड़ा सा अप्लाइड पेपर की तरफ हिमाचल के जो सवाल थे वो आते थे, लेकिन इस बार थोड़ा डायरेक्ट क्वेश्चन की तरफ इनका रुख रहा है। तो अगर आपने जब प्रिपरेशन करनी होती है तो आपको डायरेक्ट क्वेश्चन से तो कॉन्सेप्ट समझ में आ जाता है, लेकिन अप्लाइड क्वेश्चन करने से आपको हाउ टू अप्लाई द लॉ वो सीखना होता है। तो आप इन अप्लाइड क्वेश्चन की प्रैक्टिस अगर कुछ करते थे तो उसके बारे में थोड़ा सा बताए। सर एज सच मैंने डिफ्रेंशिएट तो नहीं किए थे कि अप्लाइड क्वेश्चंस वैसे करूं या मैं डायरेक्ट क्वेश्चंस करूं, बिकॉज मैं डायरेक्ट एक टॉपिक उठाती थी। जैसे मैंने रेस जुडिकाटा वाला आपको क्वेश्चन कहा, तो मैं एक डायरेक्ट टॉपिक उठाती थी कि मेरे पास जो बुक होगी मैं उसमें से सारा उसमें से उठा लूंगी कि इसमें क्या क्या दिया है। अब इसके 2 केस लॉज थे या फिर जितने भी केस लॉज होंगे जो बेसिक होंगे इनके, लैटिन टर्म्स होंगी जैसे भी, एक पूरा आपका 10 12 पेज का जितना टॉपिक का बन रहा है उसमें सारे क्वेश्चन आ जाते हैं। और सर जब हम केस लॉज के साथ स्टडी कर रहे हैं तो केस लॉज में जो भी हमें टर्म्स डिक्टेशंस दी होती हैं कोर्ट के, जितने भी वर्डिक्ट्स आते हैं, जितने भी स्टेटमेंट्स दी होती हैं, उसमें कुछ ना कुछ अप्लाइड से रिलेटेड होता है। तो उसी चीज को उठा के फिर उसको इलेबोरेट करके खुद ही वैसे बनाया था मैंने, बट डिफ्रेंशिएट मैंने नहीं किया था इनको कभी ना। हाँ जी और रिधि, क्योंकि जुडिशरी के एग्जाम में कहा जाता है कि अगर आपने आंसर के अगर केसेस नहीं लिखे हैं तो आपको कंपैरेटिवली मार्क्स जो है वो थोड़े कम मिलते हैं, तो विद रिस्पेक्ट टू द केस लॉज, तो एक ये चीज मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि डू यू हैव स्पेसिफाइड केस लॉज इन एवरी आंसर, या आपने उसमें कुछ मतलब ऐसे आंसर्स भी लिखे जिनमें केसेस को रेफर नहीं किया? सर, जिनमें बहुत इनडायरेक्ट क्वेश्चन, ऐसे तो अभी डायरेक्ट क्वेश्चंस ही आए थे बट कुछ क्वेश्चंस ऐसे थे जिनमें था कि आप
इस चीज को कैसे एक्सप्लेन करेंगे या कैसे लेंगे, वहां मैंने केस लॉज डाले हैं, बट कुछ डायरेक्टली बेयर एक्ट से ही उठा के क्वेश्चंस दिए गए थे कि हाँ इसमें फॉर एग्जांपल सर जो लोकल लॉज है हमारे या फिर जो फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ वाले थे उसमें डायरेक्ट क्वेश्चन थे, तो उसमें तो केस लॉज का कोई रिक्वायरमेंट ही नहीं थी, वो डायरेक्ट क्वेश्चन आपको बेयर प्रोविजन उठा के वहां पे लिखना था, बट थोड़ा सा एक्सप्लेन करना था कि अगर बेयर प्रोविजन है तो क्या है कैसे है, बट बाकी अगर क्वेश्चन की बात करें तो ऑलमोस्ट केस लॉज मैंने लिखे ही थे, 3 या 4 केस लॉज मैंने लिखे थे जहां मुझे याद नहीं थे, कई बार नाम याद नहीं थे, तो मैंने सिर्फ इतना साइट किया था कि कौन से हाई कोर्ट की है और बेसिक उन्होंने क्या साइटेशन मतलब क्या उनका डिसीजन रहा है इस चीज के रिलेटेड, वो मैंने मेंशन किया था। और केस लॉज के ऊपर जैसे हम जनरली बच्चों को रिकमेंड करते हैं कि आप अपने आंसर्स में रिसेंट केसेस अगर हो पाए तो वो भी आप एड ऑन करें, तो आप अगर रिसेंट केसेस को लेके अगर आप अपना कुछ एक्सपीरियंस बताएं कि आप कैसे उनको करते थे कवर। तो रीसेंट केसेस मोस्टली मैं लाइव लॉ से उठा लेती थी, और कई बार इसमें से जो सर कुछ हॉट टॉपिक्स होते हैं हमारे उनके आर्टिकल्स भी आ जाते हैं ऑनलाइन, और वहां पे ऑनलाइन सर फॉर एग्जांपल डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट अभी इसी साल इन्होंने ऐड किया था, उससे पहले कभी था नहीं, तो डोमेस्टिक वायलेंस का सर बेयर एक्ट तो मैंने पढ़ा था बट मेरे पास वैसे मैटर नहीं था उसका, तो फिर सर मैंने उसके आर्टिकल्स निकाले ऑनलाइन, एक दो मुझे टोटली वैसे बिल्कुल परफॉर्म मुझे ज्यादा कुछ नहीं करना पड़ा, मैंने बस वो आर्टिकल मैंने 2 4 बार पढ़े क्योंकि बेयर प्रोविजन तो सारा कुछ सेम ही था, लाइक सेक्शन 12 से लेके 23 तक वो तो वैसे ही चल रहा था, बट उससे रिलेटेड जो केस लॉस थे वो वहां पे उस आर्टिकल में मुझे काफी सारे मिल गए और वो लेटेस्ट ही थे ऑलमोस्ट, तो मैक्सिमम जो हॉट टॉपिक्स के केस लॉज है वो मैंने वैसे कवर किए थे, और कुछ मुझे सर लाइव लॉ से मिल गए थे जो रिसेंट केस लॉज जो ऐसे लगता है कि हाँ ये हमें आ सकता है, लाइक ऑर्डर्स रिलेटेड ये अपने सीपीसी के ऑर्डर्स रिलेटेड या फिर बाकी जो सीआरपीसी के रिलेटेड कुछ केस लॉज थे जो मुझे ऐसे लगा था कि हाँ ये क्वेश्चंस हमें पूछे जा सकते हैं और उसमें केस लॉज की जरूरत होगी, जो पहले के हैं उससे तो है ही बट नए वाले की हो सकता है जरूरत होगी, तो मैंने वहां से उठाए थे वो। बिल्कुल रिद्धि, नाउ वी विल बी टॉकिंग स्टेप वाइज, ठीक है, कि जैसे कि आपका एग्जाम जैसे नोटिफाई हुआ था आई बिलीव मई में, है ना, मई में आपका एग्जाम हाँ नोटिफाई जी हो चुका था। आपकी प्रिपरेशन तो क्योंकि पहले से ही चल रही है, आप ऐसा तो नहीं आपने किया होगा कि नोटिफिकेशन आने के बाद तैयारी शुरू, ठीक है। नहीं, तो सबसे पहली चीज, जैसे हम बाकी कैंडिडेट्स को भी बार बार कहते हैं कि आपको समय से पहले अपनी प्रिपरेशंस को कैरी ऑन करके रखना है, डोंट वेट फॉर द नोटिफिकेशन व्हेन द नोटिफिकेशन इज गोइंग टू कम। तो पहली चीज कि आपकी प्रिपरेशन एक तो कॉन्टिन्यूस प्रोसेस है, तो जैसे ही नोटिफिकेशन आ जाता है तो उसके बाद व्हाट काइंड ऑफ स्केड्यूल्स यू ट्राई टू मेक, आप कैसे स्केड्यूल अपना मेंटेन करते थे कि मेरा प्रीलिम्स आ रहा है तो मुझे सब्जेक्टिव आंसर्स की तरफ चलना है या ऑब्जेक्टिव की तरफ चलना है, और प्रीलिम्स होने के बाद इफ यू आर ऑफ द व्यू दैट ओके मेरा प्रीलिम्स क्रैक हो जाएगा, देन व्हाट काइंड ऑफ अप्रोच विद रिस्पेक्ट टू द मेंस एग्जामिनेशन। जब तक नोटिफिकेशन नहीं आई थी उससे पहले मैं हमको आगे रात को अपना बैठ के पूरा सीखना मेरी कैपेबिलिटी थी, पर ये भी था कि मुझे करना तो है ये, बिकॉज अगर मैं छोड़ देती तो वो माइंड से ना चीज साफ हो जाती, तो मैंने वो कंटिन्यू रखा था कि जितना मैं कंसिस्टेंसली उसको कर सकती हूँ कंसिस्टेंटली उतना मैं करूंगी। एज सुन एज नोटिफिकेशन केम मैंने अपने सीनियर से छुट्टी ली थी कि मैम मेरे को छुट्टी अब चाहिए चाहिए, तो मैंने तब कोर्ट जाना बंद किया था उस दौरान, मैं उसके बाद कोर्ट सर आई गेस रिजल्ट के बाद ही गई थी, रिजल्ट के बाद ही एग्जाम एज 9 को हमारा एग्जाम था, 10 से मैं कोर्ट गई थी, फिर उसके बाद जब उसका रिजल्ट आया था उसके बाद मैंने दोबारा जाना बंद कर दिया था। तो सर जब जिस दिन से ऑफ किया था उसके नेक्स्ट डे से ये था प्रिपरेशन स्टार्ट करी थी, बट सर मैंने पहले मेंस की प्रिपरेशन करी थी, जब नोटिफिकेशन के बाद भी ऐसे था कि जो मेरे पास पूरा मेरा मैटर पड़ा था, लाइक मेरे हैंड रिटन नोट्स थे और जो बेयर एक्ट्स थे, क्योंकि बेयर एक्ट्स में मैंने बहुत सारी स्क्रिबलिंग कर रखी है, बेयर एक्ट्स थे और मेरे नोट्स जो थे वो मैंने रीड करे थे, मतलब एक तरह से जितना एग्जॉस्टिवली सब्जेक्टिव वाला मैं कर सकती थी मैंने उतना कवर किया था, और ऐसा था पहले ऑलरेडी रिवाइज कर चुकी थी तो उसको री रीड करने में थोड़ा कम टाइम लग रहा था कंपैरेटिवली। फिर उसके बाद सर मैंने रखे थे 15 days ऑफ टाइम कि आफ्टर 15 days की 15 days के टाइम में मैं अपने जो मेन सब्जेक्ट्स हैं कोशिश करूंगी कि मेरे नोट्स मेरे एक बार मेरी आंखों के सामने से निकल जाएं, उसके बाद 15 days के बाद सर मैंने अपने ये जो ओल्ड क्वेश्चन पेपर्स है हमारे हिमाचल के वो वाले मैंने सॉल्व किए थे प्रिलिमिनरी वाले,
पहले हिमाचल के सॉल्व किए सर ओल्ड, उसके बाद पंजाब और हरियाणा के, उसके बाद दिल्ली और उत्तराखंड के। मैंने ये सीक्वेंस बनाया था बिकॉज कि एक बार मुझे ये पता चल जाए कौन से क्वेश्चंस रिपीट हो भी रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं। और सबसे लास्ट में मैंने किए थे रिसेंट क्वेश्चन पेपर, दिल्ली उत्तराखंड और सर एक और मैंने किया था, मुझे स्टेट याद नहीं है, बट अभी 2022 में जिनका एग्जाम हुए थे वो वाले मैंने लास्ट में जाके वो सारे मैंने गो थ्रू किए थे कि हाँ ये क्वेश्चंस हैं। और प्रीलिम्स के भी सर जो क्वेश्चंस थे वो मैंने 2 बार पढ़े थे, क्वेश्चन बुक मैंने 2 बार पढ़ा था कि मेरे को एटलीस्ट अगर नहीं कोई क्वेश्चन मुझे समझ में आ रहा है या मेरे को लग रहा है गलत है तो देख के मुझे याद आ जाए हाँ इसका आंसर ये था, अगर वो रिपीट हो रहा है या थोड़े उसकी लैंग्वेज भी चेंज हो, बिकॉज सर कहीं ना कहीं कुछ क्वेश्चन तो रिपीट होते ही होते हैं, कहीं ना कहीं से आते ही हैं इधर उधर से, वो मैंने वैसे किया था। बट अभी भी फिर से मैं यही कहूंगी कि पहले मेंस की तैयारी करें, उसी में प्री की तैयारी अपने आप हो जाती है, बट लास्ट में वो क्वेश्चन क्लियर तो करना ही पड़ता है एमसीक्यूज वाला, बिकॉज उससे क्वेश्चन थोड़े क्लियर हो जाते हैं कि आएंगे क्या। एंड जैसे ही आपका फिर प्रीलिम्स का रिजल्ट आया एंड यू वर क्वालिफाइड, तो यू वर डायरेक्टली शिफ्टेड टू द नोट्स व्हिच यू हैड प्रिपेयर्ड फॉर द मेंस एग्जाम, यस सर, नोट्स और एंड सर ऑनलाइन जो आर्टिकल्स हैं। और उसके साथ साथ आंसर राइटिंग्स भी कुछ करते रहे साथ साथ। सर आंसर राइटिंग एज सच तो ज्वाइन नहीं किया था मैंने कुछ, बट जो मेरे नोट्स थे सर उन्हीं को मैंने थोड़ा कंसाइज करके बनाया है। तो अगर आप मुझसे कोई क्वेश्चन आ जाता है, फॉर एग्जांपल अगर रिटर्न स्टेटमेंट का कुछ क्वेश्चन आता है, तो वो उस हिसाब से मेरे ऑर्डर्स और वैसे बने हैं, या फिर ऑर्डर 9 का अगर आ जाता है नॉन अपेयरेंस वाला, तो उस हिसाब से आंसर बने हैं कि वो विद केस लॉज है, थोड़ी सी इंट्रोडक्शन फिर ऑर्डर्स फिर केस लॉज, तो वो उसी हिसाब से फिर मैंने उसी हिसाब से वहां अपनी स्पीड बनाई कि हाँ अगर मैंने इतना लिखा और इसके आगे इतना लिखना तो कैसे बनेगा। वेरी गुड। स्पीड बनाने के लिए सर तो और मेरे को हिंदी के लिए करना पड़ा था स्पीड के लिए, बिकॉज उसकी हैबिट नहीं है, 10th के बाद कभी किया नहीं, उसके लिए किया था मैंने, टेस्ट सीरीज नहीं ज्वाइन की थी बट लिखे थे मैंने। वेरी गुड। तो रिद्धि, इसी के साथ साथ एक दूसरी चीज भी आप कैंडिडेट्स को बताएं कि जैसे आंसर राइटिंग है, तो बहुत बार बच्चों को होता है कि 10 नंबर का सवाल है तो कितना लिखना है, 20 नंबर का है तो कितना लिखना है। तो आप जब आप मेंस लिख रहे थे, तो आपने जो लेंथ ऑफ आंसर है वो कितना रखा हुआ था? सर 12 मार्क्स के क्वेश्चंस के हिसाब से देखा जाए तो मैंने सर आप किस तरह से गिनते हैं सर 1 2, मैं एक्चुअली एक पेज को एक ही गिनती हूँ, हाँ, एक पेज फ्रंट को बैक, एक एक ही हाँ एक फ्रंट पेज को बैक ना एक ही गिनर। हाँ ठीक है सर, तो फ्रंट फ्रंट बैक के हिसाब से फिर सर 2 2 पेजेस पूरे मैंने फुल करने की कोशिश करी थी, अगर 12 मार्क्स का क्वेश्चन है कि उसमें सारा कुछ आ जाए, बट मेरी हैंडराइटिंग थोड़ी छोटी भी है तो उस हिसाब से वो थोड़ा ज्यादा कंजेस्टेड भी आ जाता था, बट मोस्ट प्रोबेबली मैंने 2 या 2.5 पेज चला जाता था, इतना मैंने रखा था कि 1 12 मार्क्स के क्वेश्चंस के लिए इतना पेज मैंने भरना ही भरना है। मतलब 12 मार्क्स के लिए एक पेज का फ्रंट और बैक और एक थर्ड पेज का हाफ, या थर्ड नहीं पेज नहीं भी सर, आपको? दो दो पेज का फ्रंट बैक आ जाता है। हाँ जी ओके ओके ओके, मतलब पेज 1 2 3 4 ऐसा हो गया ना, जी लाइक सर जी। और फोर पेजेस। सर इसमें इसमें ऐसा भी हो सकता है कि शायद मैं थोड़ा कम लिखती हूँ क्योंकि साइंस स्टूडेंट रही हूँ, ज्यादा मेरे को आता नहीं है स्टोरीज का प्रोग्राम, तो मैं थोड़ा ना कई बार होता है कि अगर आपने मुझसे कोई क्वेश्चन पूछ लिया तो मैं एक आंसर दे के फिर वो हो जाता है, फिर मुझे सोचना पड़ता है कि अभी इसके आगे मैं क्या लिखूं, इसलिए फिर मैं केस लॉज के वो जाती हूँ कि हाँ उन्होंने ऐसा कहा था उन्होंने ऐसा कहा था, नाम हो सकता है मुझे ना याद रहे, कई बार वो बीच की चीज याद रह जाती है तो मैं वो चीज मेंशन कर देती हूँ उसमें। ओके, गुड गुड एनफ। बट जैसे आपने कहा, मतलब थ्री थ्री एंड हाफ, मतलब वन पेजेस टू तो थ्री हाँ फोर अगर जी आप जी सर काउंट करें, तो मिनिमम 12 नंबर के सवाल में आपको 3 पेजेस से ऊपर ही आसपास जाना पड़ता है। मतलब 1 2 3 हाँ फोर जी अगर हम काउंट करें तो 3 पेजेस जी के सर आसपास आपको हाँ लिखना है। जी ठीक है जी, बहुत अच्छा। इसके साथ साथ रिद्धि, लाइक मेंस के एग्जाम जब चल रहे थे, सो उस टाइम पे जो प्रेशर होता है, क्योंकि आपके बैक टू बैक 5 दिन पेपर चलने हैं और सब्जेक्ट्स का क्वांटम बहुत ज्यादा है, और इस बार स्पेसिफिकली क्योंकि हिमाचल में नया करिकुलम ऐड हो गया था, है ना, तो उस माइंडसेट में कि इस नए वाले एरियाज में से क्या क्या आ सकता है, और जो पुराने हमारे मेजर सब्जेक्ट्स थे और माइनर सब्जेक्ट्स, जैसे हिमाचल में एक्साइज एक्ट है, फॉरेस्ट है, या अदरवाइज जो माइनर सब्जेक्ट्स है, तो मेजर सब्जेक्ट्स का तो एज यू टोल्ड कि ओके, आपने क्वेश्चंस पहले से बना के रखे थे, फिर उसके बाद आप प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से एमसीक्यू भी करते रहे, एंड प्रीलिम्स होने के बाद आपने अपने मेंस के ही आंसर्स को बुलेट पॉइंट्स में रख लिया और उसी के बेसिस पे आपने मेंस किया है। बट विद रिस्पेक्ट टू द माइनर लॉस, ठीक है, जो हिमाचल का माइनर लॉ है, तो उसमें हैड यू मेड एनी स्पेसिफिक नोट्स, या फिर सिर्फ बेरेक्ट को ही आपने बुलेट्स में
पॉइंट आउट किया था। सर उसमें बेयर एक्ट को ही मैंने बुलेट में किया था, बिकॉज उसमें काफी मैटर है उसमें बेयर एक्ट में ही, और मोस्टली 10 या 12 क्वेश्चंस हैं जो मोस्टली रिपीट होके आते हैं, जो इम्पोर्टेंट भी हैं, जो मेन पॉइंट्स जो हमारे आ जाते हैं इसमें, लाइक इविक्शन ऑफ टेनेंट आ गया या ऐसे कुछ आ गया, मोस्टली वो क्वेश्चंस आते हैं. तो सर वो मैंने बेयर प्रोविजन से ही किए थे और वहीं से काफी मैटर आ गया था, उसका मैंने स्पेसिफिक नोट्स बनाए नहीं है. और जो हिमाचल में जो एडिशनल टॉपिक्स आए थे, तो उसमें हमने देखा कि मेंस में तो सिर्फ एक ही सवाल था क्रिमिनल लॉ के पेपर में, और जी प्रीलिम्स में डेफिनेटली उसमें से सवाल आए थे एडिशनल टॉपिक्स में हाँ से। जी तो उन एडिशनल टॉपिक्स को लेके कैसे आपने अपनी प्रिपरेशंस को कैरी ऑन किया? सर, एडिशनल टॉपिक्स इंस्टेंस लेके चलूंगी सर, जेजे एक्ट का. जेजे एक्ट में सर मैंने ये सोचा था कि अगर ये जेजे एक्ट है, दैट मींस कि जुवेनाइल रिलेटेड चीज ज्यादा इम्पैक्ट में आएगी. ये पूछा जा सकता है फॉर एग्जाम्पल कि अगर कोई ऑलरेडी इसमें कल्प्रिट है या ऑलरेडी इसमें एक्यूज है, तो उससे जॉब रिलेटेड, क्योंकि उस दौरान ये जॉब इसका बहुत ज्यादा चल रहा था कि इनको जॉब देनी चाहिए कि नहीं देनी चाहिए. तो मैंने उस हिसाब से इनके नोट्स बनाए थे, और 2-3 केस लॉज इनके थोड़े ही थे इससे, इस चीज से रिलेटेड, जो इनकी जॉब अपॉर्चुनिटीज रिलेटेड थे कि इनको देनी चाहिए नहीं देनी चाहिए या ले लेनी चाहिए. आई गेस एक सब इंस्पेक्टर का था किसी का, राजस्थान रिलेटेड, या कुछ 2 केस लॉज थे उस टाइम बहुत ज्यादा हाई उसमें, तो मैंने उस हिसाब से बनाए थे. अगर आप डोमेस्टिक वायलेंस की बात करें, तो वो मैंने मेंटेनेंस पॉइंट ऑफ व्यू से और प्रोटेक्शन ऑर्डर पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़े बहुत उसके नोट्स बनाए थे कि अगर ये आता है तो इस चीज से रिलेटेड आएगा, क्योंकि अगर इन्होंने विमेन रिलेटेड इश्यूज एज अ टॉपिक डाले हैं हमारे, एज अ सब्जेक्ट इन्होंने ऐड करे हैं, डोमेस्टिक वायलेंस, सेक्सुअल हैरेसमेंट एट वर्क प्लेस वगैरह, तो इनका अगर ये क्वेश्चन डालते भी हैं तो ज्यादातर इनका कंसर्न रहेगा कि किस हिसाब से आप उनको हेल्प आउट कर सकते हैं, किस हिसाब से इसका प्रोसीजर चलेगा या क्या इसका इम्पैक्ट है फर्दर उसमें. तो मैंने उस हिसाब से इनके एक जनरल से नोट्स बनाए थे, बिकॉज बेयर प्रोविजन तो चलो था दिमाग में कि हाँ इसमें ऐसा ऐसा होता है, किस तरह से प्रोसेस चलता है, बट एक जनरल प्रोविजन कि अगर आ जाता है इन सबको क्लब करके एक क्वेश्चन कि किस हिसाब से चलेगा, कि उनका कंपेरिजन आ जाता है, तो मैंने उस हिसाब से इनके थोड़े थोड़े से बुलेट पॉइंट्स या फिर आप कह सकते हैं पैराग्राफ्स बनाए थे छोटे छोटे से. और मतलब वैसे भी क्योंकि जैसे इस बार हमने देखा है कि मेंस में ये जो एडिशनल टॉपिक्स है इनमें से बहुत ज्यादा कुछ सवाल आए नहीं, एंड आई बिलीव कि फ्यूचर में भी यही ट्रेंड्स आपके रहने वाले हैं। तो मोर ऑफन आपको ज्यादा फोकस करना चाहिए कि पीटी में, प्रीलिम्स के पेपर में, आप इन सब्जेक्ट्स के ऊपर थोड़ा ज्यादा बेयर के ऊपर कमांड कर ले, और मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से अगर सवाल आएगा तो दैट विल बी बेयर बेस्ड, है ना? तो वो अगर आपने पहले से ही अपने बुलेट्स बना रखे हैं तो इट विल बी वेरी मच बेनिफिशियल फॉर यू। रिधि, एक बड़ी एक इम्पॉर्टेंट चीज है हिमाचल के पेपर को लेके कि सर वहां पे बेरेक मिलते हैं तो हम बेरेक का हेल्प कितना लें, ठीक है? तो आपने बेरेक्स की कितनी जो हेल्प है या एड है आंसर्स को लिखते समय ली थी? सिर्फ कुछ क्वेश्चंस ना डायरेक्ट ऐसे आते हैं कि आपको बेयर एक्ट से उठाने पड़ते हैं, जैसे वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट वाला या फॉरेस्ट वाला, तो वी हैव टू ऑलमोस्ट कॉपी इट फ्रॉम द बेयर एक्ट. ऑल्दो वो थोड़ा सा एक्सप्लेन करना पड़ेगा कि इनिशियली जब हम आंसर राइट कर रहे हैं तो स्टार्टिंग में हम थोड़ा सा इंट्रोडक्टरी पार्ट जो हम लिखते हैं कि हाँ किस रिलेशन में हम ये चीज उठा रहे हैं या किस रिलेशन से ये चीज हम एक्सप्लेन करने लगे हैं आगे, बट उसके अलावा बेयर एक्ट के लिए यूज होते हैं वो जो माइनर लॉज हैं हमारे उसके लिए, पर वो ये सर कि स्पीड, इन क्योंकि ऑर्डर टू अगर राइट फ्रॉम द आप बेयर एक्ट वी नीड टू हैव द स्पीड. बिकॉज अगर आप सब कुछ देख देख के लिखोगे तो फिर कहीं ना कहीं आप पीछे भी जी छूट सकते हैं। तो हाँ जी बिल्कुल मेजर मेजर सब्जेक्ट्स में आई विल नॉट रिकमेंड माई स्टूडेंट्स टू गो फॉर द बेयर एक्ट, क्योंकि आपको जी बेसिक कॉन्सेप्ट पूछे जाते हैं और आपको कॉन्सेप्चुअल ही चीजें लिखनी होती हैं। बट कहीं पे आप कभी कभी ऐसा होता है कोई प्रोविजन आपके इमीडिएटली आप रिकॉल नहीं कर पा रहे, फॉर दैट यू कैन टच इट। जी बट सर एज हाँ जी फार एज द अदर थिंग्स आर कंसर्न, लाइक माइनर सब्जेक्ट्स में यू कैन हैव द बेरेक अप्रोच और वहां पे आप उसका यूज कर लें, बट पॉइंट इज कि आप उसको टाइम बाउंड मैनर में कंप्लीट कर पाए। बिकॉज इस बार भी जैसे बहुत सारे ऐसे एस्पिरेंट्स थे जिनका पेपर बहुत छूट रहा था, जैसे सिविल लॉ में बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट्स थे जिनका जी 40 जी नंबर का 20 मार्क्स का पेपर छूट गया। बहुत सारे ऐसे होंगे जो शायद फर्स्ट टाइम अटेम्प्ट कर रहे हैं इसके कारण से छूटा। बहुत सारे ऐसे हैं जो प्लेन राइटिंग और रिटर्न स्टेटमेंट एटसेट्रा को पहले से प्रिपेयर करके नहीं आए थे और उसके वजह से उनको टाइम ज्यादा लग गया फर्स्ट क्वेश्चन को करने के लिए। तो प्लेन राइटिंग और रिटर्न स्टेटमेंट को लेके तो आई विल जनरली रिकमेंड कि आप जो बेसिक फॉर्मेट है उसका ध्यान रखें और जो भी प्रेपोजिशन होता है उसी के बेसिस पे यू हैव टू जी फॉलो। देयर इज नथिंग एडिशनल रिक्वायर्ड टू हाँ जी गो फॉर दैट ठीक है। नाउ ये तो हो गया आपका मेंस का, है ना, कि आपने कैसे कैसे सब्जेक्ट्स की इनकी प्रिपरेशन की है। विद रिस्पेक्ट टू द प्रीलिम्स, हैड यू गॉन थ्रू विद एनी एमसीक्यू बुक, जो एमसीक्यू की किताबें आती हैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस को लेके?
सर यूनिवर्सल वाली मैंने रेफर करी थी, जो एक अपनी मेन आती है यूनिवर्सल्स वाली, वो वाली प्लस एक सर सिंगल्स की प्रीवियस पेपर्स आते हैं जो पंजाब हरियाणा और हिमाचल वाले, मैंने हिमाचल के लिए वो वाले लिए थे, और बाकी तो सर ये दो ही बुक्स मैंने करी थी रेफर, इसके अलावा नहीं मैंने कोई नहीं करी। हाँ जी ओके, वेरी गुड, वेरी गुड। सो इट इज वेरी क्लियर टू ऑल द एस्पिरेंट्स कि आपको मीन्स के लिए आपके सोर्सेज जो हैं वो, और अगर स्टैंडर्ड बुक्स जो होती है, डू हैड यू टेकन द हेल्प ऑफ द बुक्स आल्सो विद रिस्पेक्ट टू फॉर द मेकिंग मेंस द नोट्स प्रिपरेशन सर, फॉर फॉर मेकिंग द नोट्स? मेकिंग क्योंकि अप द नोट्स, बहुत यस सर। बार ऐसा होता है कि आपने जैसे तैयारी की, कुछ एक टॉपिक्स आपके रह गए हैं, तो आप किताब से उसको सप्लीमेंट कर सकते हैं, सो दैट जी इज सर। गुड इनफ। सर जैसे पुराने पेपर्स की बात करें, अभी वाले की नहीं, इससे पहले जो मेंस के आए हैं उसमें कई ऐसे प्रॉब्लम बेस्ड क्वेश्चंस आए हैं आईपीसी में या सीआरपीसी में, आईपीसी या एविडेंस में कुछ प्रॉब्लम बेस्ड क्वेश्चंस आए हैं, तो आईपीसी के लिए आई थिंक इन बच्चों ने भी वो पढ़ी होगी जो हम पढ़ते थे रतनलाल धीरज ऐसे लाल की सर। हाँ, रतनलाल धीरज लाल बच्चे पढ़ते हैं या एस एन मिश्रा की किताब आईपीसी के लिए ले लेते हैं, जी सर। तो सर हाँ जी, बट अब अगर अभी इनके पास टाइम है, क्योंकि मैंने थोड़ा पूरा गो थ्रू नहीं किया उस बुक को, बट मैंने जब फर्स्ट टाइम दिया था प्रीलिम्स ये अपना जुडिशरी का एग्जाम, और जब कंपेयर किए थे मैंने लास्ट क्वेश्चन पेपर्स प्लस अपना थोड़ा सा क्वेश्चन पेपर, तो मुझे ऐसा लगा था कि RLDL में से क्वेश्चंस, प्रॉब्लमेटिक क्वेश्चंस ये उठा के डालते हैं, प्री पूछ लिया में भी जाता है। डालते हैं सर, मेंस में भी डालते हैं, और वो डायरेक्ट क्वेश्चंस है, अगर किसी ने RLDL पढ़ी है तो आई गेस वहां से वो डायरेक्ट क्वेश्चंस आपको मेमोराइज हो जाएंगे, क्योंकि वो केस लॉस बेस्ड ही प्रॉब्लम्स हैं वो सारी। हाँ, तो रतनलाल धीरज लाल की किताब आती है आईपीसी को लेके, जिसको जो मतलब हम लोग हाँ जी भी अपने टीचिंग के करियर में उस किताब का हमें बहुत ज्यादा योगदान हाँ रहा जी कि फॉर मेकिंग द थिंग्स कि किस तरीके की चीजें एग्जाम्स में पूछी जा सकती जी हैं। और जहां तक सीपीसी की बात है, एनी स्टैंडर्ड बुक यू हैव रेफर्ड फॉर दैट? सर, मैंने इसके लिए भी RLDL करी थी रेफर, ओके, सीपीसी। बिकॉज इसमें काफी मैटर है, बेल का काफी मैटर मुझे इसमें ओके, मिला था, क्योंकि मुझे सीआरपीसी, लगा था वो सीआरपीसी। क्वेश्चन हाँ जी उस हिसाब से आएंगे, तो मैंने इसी के ओके लिए करी थी। ओके ओके, वेरी गुड। और बाकी सीपीसी के लिए, कोड ऑफ सिविल प्रोसीजर के लिए? सिविल प्रोसीजर के लिए सर मैंने बेयर एक्ट से किया था, क्योंकि उसमें काफी सारे डिटेल्स हैं, और सर एक दो बुक्स करी थी मैंने रेफर, मैं ऑथर भूल रही हूँ, पीके अभी है टकवानी, भी नहीं मेरे पास, पीके टकवानी। टकवानी सर एक और है, एक और है सर ओके जो याद नहीं आ ओके रही, कि ओके टकवानी ओके भी है बट एक और भी है, हमें डिपार्टमेंट ऑफ लॉज में ही हमें वो बुक बताई गई थी, मेरे को जैसे याद आएगा सर मैं आपको टेक्स्ट कर दूंगी, ना तो मैं अपने इधर से देखती हूँ, मेरे को नाम याद नहीं है ओके उसका, ओके नो पर नो मैंने रेफर करी है। नो हाँ जी इश्यूज। और रिदीप, एविडेंस को देख के, क्योंकि प्रिपोजिशन बेस्ड क्वेश्चन बहुत आते हैं, या एविडेंस से बहुत ज्यादा अप्लाइड चीजें पूछने की एग्जामिनर की कोशिश होती है, खासकर जैसे डाइंग डिक्लेरेशन, डिस्कवरी स्टेटमेंट्स, या ये जो टॉपिक्स हमारे हैं, तो उसको लेके व्हाट वाज द अप्रोच ऑफ यू? सर, वो भी मैंने कुछ तो नोट्स बनाए थे इसके, नेट से इनकी आर्टिकल्स निकाले थे, क्योंकि डाइंग डिक्लेरेशन वगैरह में बहुत सारे आर्टिकल्स हैं जब, और सर ये मोस्टली आर्टिकल्स जो लाइव लॉ में कुछ अपडेट्स और इसमें आर्टिकल्स हैं, एक अलग सा कॉलम है उनका, तो वहां से भी मुझे काफी सारे इनके आर्टिकल्स मिल गए थे, फिर वहां से उठा के थोड़ा सा उसको अपनी लैंग्वेज में बना के नोट्स बनाए थे, तो वो थोड़ा मेमोराइज रहा था कि हाँ इसमें ये चीज ऐसे ऐसे है और ये ऐसे लिखनी है, वैसे ओके, बनाए। वेरी गुड, ठीक है। और बाकी तो ये मेजर सब्जेक्ट तो आप यहीं से आपने बता दिया सारा, है ना? हाँ इसके जी साथ सर, साथ विद रिस्पेक्ट टू द इंटरव्यू, बिकॉज इंटरव्यू की जब आपकी जर्नी शुरू हुई, तो वी वर देयर विद यू थ्रू आउट दैट प्रोसेस, हाँ जी हाँ जी बिल्कुल तो सर, इंटरव्यूज को लेके यू प्लीज गाइड ऑल दीज कैंडिडेट्स कि कैसे कैसे बच्चों को, जो अगर जैसे मेंस क्वालिफाई हो जाता है, तो व्हाट शुड बी द अप्रोच टू क्रैक दैट पर्टिकुलर इंटरव्यू? जो कुछ सर कहें वो सुनना और वही करना तो अपार्ट फ्रॉम नहीं दैट, बाकी बाकी सर जो जनरल जो पढ़ाई मतलब हमने पढ़ी है मेंस के दौरान या प्री के दौरान, वो उन्होंने जनरल कुछ क्वेश्चंस पूछे थे, और प्लस उन्होंने ये पूछा था कि आपको कौन से सब्जेक्ट में इंटरेस्ट है, तो अगर एक सब्जेक्ट हम लेके चल रहे हैं तो उस सब्जेक्ट रिलेटेड वो क्वेश्चंस पूछ रहे हैं। जनरल नॉलेज उन्होंने मुझसे शिमला का पूछा था, यहाँ का नहीं पूछा, शिमला का थोड़ा बहुत पूछा था कि आप कहाँ रह रहे हैं, क्या है, समर हिल रिलेटेड पूछा था, कुछ अपना एडवांस स्टडी रिलेटेड पूछा था कि उसका पुराना नाम क्या है, तो अ लिटिल बिट ऑफ जनरल नॉलेज वो जो हमारे चेयरपर्सन साहब थे उन्होंने पूछा था, बाकी जो उसमें मेंबर्स थे उन्होंने मोस्टली लॉ का पूछा था, और वो ये पूछा पूछ रहे थे फॉर एग्जाम्पल सर अपना लिस पेंडेंस, ये उसको एक्सप्लेन करना है, फिर एक्टस रियस का था
फिर कुछ लैटिन मैगजीन्स जो हमारे रेस जुडिकाटा के लैटिन मैगजीन्स होते हैं, टीपीए के एक दो लैटिन मैगजीन्स, उस हिसाब से उन्होंने सर पूछा था कि आप इस बारे में क्या क्या चीज कहोगे। और एक मुझसे ये पूछा गया था कि आपका सब्जेक्ट क्या है, आपको क्या किस सब्जेक्ट में ज्यादा इंटरेस्ट है, आपका फेवरेट सब्जेक्ट क्या है। तो मैंने, जैसे आपको भी मैंने यही कहा था कि हिंदू लॉज वाला, तो मैंने वहां पे भी यही कहा था कि हिंदू लॉज है। तो उन्होंने फिर मुझसे वही क्वेश्चन पूछे थे, बेयर एक्ट से ही क्वेश्चन पूछे थे, और जो उनसे रिलेटेड जो कुछ रिसेंट जजमेंट्स थी उन्होंने कहा था कि अगर आपको पता है तो बता दो, नहीं तो बेयर प्रोविजन ही आप बता सकते हैं कि क्या है। तो मोस्टली सर अगर इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं तो मुझे ऐसे लगता है कि एक बार बेयर एक्ट रीड कर लें कि कौन सा बेयर एक्ट आपको ये बोलना है कि हाँ आपको बहुत अच्छे से आता है, और थोड़ा मेन प्रोविजन जो है सब बेयर एक्ट के, थोड़े थोड़े वो मेन सेक्शन या मेन प्रोविजन कि क्या क्या है, और उस हिसाब से करेंगे। प्राइमरली इंटरव्यू के लिए हम दो चीजें जनरली रिकमेंड करते हैं। नंबर वन कि आप अपना इंट्रोस्पेक्शन कर लें कि आपने आपका जितना भी लाइफ स्पैन है उस लाइफ स्पैन में आपने किया क्या है। नंबर टू, आप एक सब्जेक्ट के ऊपर एक्सपर्टीज जरूर बना के जाए। बाकी बहुत सारी चीजें आपसे पूछी जा सकती हैं एंड बिकॉज यू हैव क्वालिफाइड द मीन्स, तो आपसे वो बहुत सारी चीजें पूछी जा सकती हैं फॉर विच यू आर अवेयर। लेकिन सब्जेक्ट स्पेसिफिक डेफिनेटली आपको चीजें पूछी जा सकती है। रिद्धि, आपका इंटरव्यू कितने टाइम पीरियड तक रहा वहां पे? व्हाट वाज द ड्यूरेशन सो ऑफ फोर्टी दैट? फाइव 45 मिनट्स फोर्टी फाइव मिनट्स। मिनट्स और कितने लोगों का पैनल वहां पे था? 3 लोगों का पैनल था सर, एक तो चेयरपर्सन थे एंड बाकी सर आई थिंक कि जजेस थे। एक तो हाई कोर्ट के ही जस्टिस थे, दूसरे सर मुझे आइडिया नहीं है कौन थे, बट थे वो जज ही, शायद रिटायर्ड जज थे। हाँ जी, क्योंकि सर इन्होंने ऐसा किया था कि आप इंट्रोडक्शन दें बट बिना नाम के इंट्रोडक्शन दें, और उन्होंने भी अपना इंट्रोडक्शन कुछ था नहीं, प्लस नेम प्लेट वगैरह कुछ भी नहीं था। हाँ जी हाँ, तो वो जनरली दे विल नॉट डिस्क्लोज, है ना? जी हाँ जी ठीक है। सो इट वाज थ्री थ्री पैनल इंटरव्यू जी व्हिच वाज जी देयर। हाँ जी ओके, एंड योर इंटरव्यू वाज लास्टेड फॉर 45 मिनट्स, जिसमें जी आपसे सर टीपीए से रिलेटेड सवाल और कुछ एक और भी सवाल आपसे पूछेंगे। तो आई विल आस्क यू कि एक वो लिस्ट ऑफ क्वेश्चंस आप एक बार बना के मुझे व्हाट्सएप कर देना, ताकि हम बच्चों को ठीक है भेज सर। दें हाँ जी वो जी कैसे जी सवाल जी जी पूछे सर जाते हैं। ठीक है। हाँ जी इसके साथ साथ रिधि, विद रिस्पेक्ट टू द इंटरव्यू प्रिपरेशन, तो मॉक इंटरव्यूज देने का क्या वैल्यू है, या कितनी इंपॉर्टेंस आपको लगती है कि मॉक सेशंस देने चाहिए? तो मॉक सेशन देने चाहिए बिकॉज एक आइडिया हो जाता है, और प्लस एक कॉन्फिडेंस लेवल बूस्ट हो जाता है कि आपको किस तरह से अपने आप को प्रेजेंट करना है, क्या करना है क्या नहीं करना है। प्लस आप फीडबैक्स देते हैं कि हाँ आपको इस चीज पे वर्क करना है या इस चीज को इम्प्रूव करना है और ये चीज सही है। तो अगर आप एक भी पॉइंट बोल देंगे सर ये सही है, तो खुद ब खुद कॉन्फिडेंस आता है कि नहीं चलो अगर दो गलत है तो एक तो मैं सही कर ही रही हूँ, और वो दो को सही करने वाली बात है। तो मॉक में बहुत ज्यादा हेल्प होती है सर। प्लस सर जैसे आपने कहा था कि जनरल नॉलेज चीज करनी है, अगर आप नहीं कहते तो मैं तो बिना किए चली जाती, जनरल नॉलेज क्या ही पूछ लेंगे मुझसे। तो वो जनरल उसी हिसाब से गाइडेंस को लेके चले तो उसका बहुत ज्यादा बेनिफिट होता है सर। तो प्रेजेंटेशन के लिए आप बताते हैं कि किस तरह से आपको प्रेजेंट करना है अपने आप को, बिकॉज सर प्रेजेंटेशन के भी अलग मार्क्स हैं कि उसके अलग मार्क्स लगेंगे आपके, आप किस तरह से ड्रेसअप होके जा रहे हैं, यूनिफॉर्म किस तरह से जा रहे हैं उसके अलग मार्क्स लगेंगे, आप किस तरह से आंसर कर रहे हैं, किस तरह से बैठे हैं उसके अलग, आपको किस तरह से आप अपने आप को रिप्रेजेंट कर रहे हैं उसके अलग मार्क्स लगेंगे। तो सर मॉक इंटरव्यू से डेफिनेटली बहुत हेल्प मिलती है, एनकरेजमेंट मिलती है, गाइडेंस मिलती है, एक प्रॉपर वे ऑफ प्रेजेंटिंग योरसेल्फ मिल जाता है। हाँ, बिकॉज आपका जो इंटरव्यू है, बिकॉज इट इज ऑफ 150 मार्क्स इन हिमाचल, है ना? तो आपको अलग अलग पैरामीटर्स पे आपका आंकलन किया जाता है, दैट हाउ यू आर रिप्रेजेंटिंग योर सेल्फ, आपका ड्रेसिंग सेंस कैसा है, आप कैसे लॉ के पॉइंट्स पे आंसर कर रहे हो, जीके में आपका कितना नॉलेज है, तो उस हर चीज की वेटेज है, उसके हिसाब से आपकी मार्किंग की जाती है। सो दैट इज द बेस्ट थिंग, एज यू टोल्ड कि मॉक सेशंस आर यूजुअली हेल्पफुल, बिकॉज आपको एक तो पहले से पता लग जाता है कि कैसे मुझे रिप्रेजेंट करना है एंड हाउ द थिंग्स आर गोइंग टू बी देयर इन बिफोर द पैनल इटसेल्फ। वेरी गुड। तो इसके साथ साथ रिधि, कुछ एक कैंडिडेट्स का मेरे पास सवाल आ रहा है कि विद रिस्पेक्ट टू द लैंग्वेज पेपर, क्योंकि हिंदी और इंग्लिश इज ऑलवेज द डिसाइडिंग फैक्टर इन हिमाचल, तो हिंदी और इंग्लिश पे हाउ यू प्रिपेयर योरसेल्फ? ओके सर ये बच्चे मुझसे बहुत नॉलेजेबल है, और डेफिनेटली ये न्यूज़पेपर पढ़ते होंगे क्योंकि मैंने तो एक हफ्ता पहले पढ़ना शुरू किया था इंटरव्यू के। तो जो आप न्यूज़पेपर पढ़ते हैं उससे लैंग्वेज पे कमांड आती है। मैं न्यूज़पेपर नहीं पढ़ती बट मैं बुक्स रीड करती हूँ, आई लाइक टू रीड नॉवेल्स, फिक्शन नॉन फिक्शन जो भी मुझे मिल जाए मैं पढ़ती हूँ, और उसमें से आपकी वोकैबुलरी बनती है, सेंटेंस फॉर्मेशन बनती है, वोकैबुलरी बनती है। एसेज के लिए आई बॉट अ बुक जो यूपीएससी एसेज राइटिंग है, मेरे ख्याल से यूपीएससी के जो क्वालिफाइड है सारे अपने आईएएस ऑफिसर्स उनके एसेज हैं वो सारे,
अरिहंत पब्लिकेशन से है वो वाली मैंने बुक उठाई थी, वहां से मैंने ऐसे रीड किए थे कुछ कुछ, एक जो बहुत ज्यादा ग्लोबलाइजेशन वगैरह कुछ टॉपिक्स थे और विमेन एम्पावरमेंट रिलेटेड, और बाकी मैंने इंग्लिश के लिए मैंने ऑनलाइन आर्टिकल्स आर्टिकल्स बहुत पढ़े हैं सर मैंने, जो मेरे को कॉमन यूज वाले आर्टिकल्स लगे थे, क्योंकि वहां से वोकैबुलरी आती है, सेंटेंस ऑलरेडी फॉर्म्ड मिल जाते हैं, वो सर जो अपने इडियम्स वगैरह होते हैं वो मुझे याद नहीं रहते, तो मैं उनको थोड़ा अपनी लैंग्वेज में थोड़ा रिफॉर्म करके कि हाँ वैसे बना के मैं अपने आप फॉर्म कर लेती हूँ। हिंदी के लिए सर मैंने बुक यूज करी थी अरिहंत की, सामान्य हिंदी, सामान्य है सामान्य हिंदी, उसमें से सारा व्याकरण करा था। ये और राघव हिंदी प्रकाश की जो किताब आती है वो थी। जी सर, हाँ जी। ओके ओके और सर इसमें से व्याकरण सारा कवर किया था, इसमें लास्ट में थोड़ा बहुत दो तीन आई गेस निबंध हैं जो एसेज हैं इनके, वो मैंने जस्ट रीड किए थे कि एटलीस्ट पता चले कि लिखना क्या है, क्योंकि सर 10th के बाद हिंदी पढ़ी नहीं, उसमें थोड़ा डिफिकल्टी है कि आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी हिंदी के लिए। फिर हिंदी एसेज के लिए भी सर मैंने यूपीएससी राइटर्स, ये अपने यूपीएससी एस्पायरेंट्स जितने भी थे इनका मैंने एसे बुक ली थी, उसमें से मैंने कुछ दो तीन आर्टिकल्स इनके पढ़े थे, बट उससे पहले तो हिंदी का व्याकरण और जो हिंदी के बेसिक्स है ना वो पढ़ने पड़ते हैं, बिकॉज बीच में वर्ड्स उस हिसाब से आते हैं कि समझ नहीं आ रहे क्या आ रहा है, तो पहले व्याकरण कवर किया था, ट्रांसलेशन उससे कवर करी थी कि ट्रांसलेट कर सके उस चीज को, उसके बाद आर्टिकल्स पढ़े थे न्यूज़पेपर में, जो जैसे ट्रिब्यून में सर एक ओपिनियन और ओपेड पेज आता है, वैसे ही हिंदी में भी एक पेज आता है, मेरे ख्याल से अमर उजाला में प्रवाह करके आता है एक पेज, उसमें ओके आर्टिकल्स आते हैं सर, मैंने वहां से आर्टिकल्स पढ़े थे कि वहां से मुझे मैटर मिल जाए अगर कुछ आता है तो, वैसे प्रिपेयर करा था। और सर हिंदी के अभी इनमें से पता नहीं प्रैक्टिस कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, अगर कर रहे हैं तो अपने सीनियर्स को बोलें कि तुमको एविडेंस लिखने को दें, क्योंकि मैंने अपने सीनियर्स से बोला था मेरे को एविडेंस दे दो, मैं लिखती हूँ, हिंदी में लिखने होते हैं, प्रैक्टिस हो जाएगी, स्पीड बना लेती हूँ, क्योंकि मात्राओं मुद्राओं का सबका सब वहां से प्रैक्टिस हो जाती है और याद हो जाती है कि हाँ कौन सा कहाँ क्या जा रही है, वैसे किया था। चलिए बहुत अच्छा। तो और ट्रांसलेशन को लेके हैड यू गॉन थ्रू विद सम प्रैक्टिस फॉर दैट? तो मैंने वो ऑनलाइन ही निकाली थी ट्रांसलेशन, इंग्लिश टू हिंदी वाले का तो इतना नहीं किया था मैंने, हिंदी इंग्लिश टू हिंदी का किया था, हिंदी टू इंग्लिश का थोड़ा कम किया था मैंने, क्योंकि हिंदी के कुछ वर्ड्स थे जो वोकैबुलरी वीक है हिंदी की मेरी थोड़ी, तो वहां से की कोशिश करी थी कि पता चल जाए क्या है। I hope you people got the broader clarification कि रिजवी ने कैसे अपनी वो पूरी एक जर्नी को कंटिन्यूअस प्रिपरेशंस को मोटिवेशन को अपहोल्ड करते हुए, सेल्फ मोटिवेशन प्राइमरली अगर मैं कहूँ उसको अपहोल्ड करते, कंसिस्टेंसी डिटर्मिनेशन परसिवरेंस के साथ, एंड फाइनली शी हैड सिक्योर्ड। रिजवी फाइनली आई वुड लाइक टू आस्क यू दैट हाउ वी हैड हेल्प्ड यू with respect to attaining this particular cracking this particular exam. So usme the last concluding remarks you can give to all this. नहीं सर, आप लोगों की ही तो गाइडेंस रही कि फिनिशिंग लाइन तक मैं पहुंच पाई, वरना पिछली बार फिनिशिंग लाइन से 4 इंच पीछे रह गई थी मैं, अगर ये गाइडेंस नहीं होती तो मुझे लगता नहीं है फिनिशिंग लाइन तक मैं पहुंच पाती। आपने गाइडेंस दी, आपने मोटिवेशन दी, प्लस आपने मुझे ये बताया कि कहाँ मैं लैक कर रही हूँ और मैं उस चीज को इम्प्रूव करूँ, बिकॉज अगर मैं इम्प्रूव ही नहीं करना चाहती हूँ तो फिर सक्सेस मिलने का कोई क्वेश्चन ही नहीं उठता है ना, जब तक आप इम्प्रूव नहीं कर सकते अपने आप को आप आगे बढ़ नहीं सकते, और वो आपने एक मौका दिया है कि हाँ हम आपको ये बता रहे हैं कि आप यहाँ यहाँ लैग कर रहे हैं, आप इसको इम्प्रूव करिए और आप ये चीज ऐसे ही करिए, तब आप प्रॉपरली उस चीज को कर पाएंगे। प्लस सर आपके क्वेश्चंस जो आपने मेरे से पूछे थे मॉक इंटरव्यूज में, ऑब्वियसली उससे हेल्प मिलती है कि हाँ, ये एक क्वेश्चन आपने मुझसे पूछा सर एडवर्स पोजिशन, शायद आपने ही पूछा था मेरे का, वो मुझसे पूछा गया था इंटरव्यू में, तो एक ये पता चल गया कि आपको किस तरह से आंसर करना है, तो ऑब्वियसली वो हेल्प आपसे मिली है, वो गाइडेंस आपसे मिली है, एक गाइडिंग लाइट होती है ना सर कि हाँ आपको ऐसे जाना है और इसी डायरेक्शन में जाना है। और यदि इन एस्पिरेंट्स को, क्योंकि इनकी अभी जर्नी कुछ एक मिडवे में है, कुछ शुरू किए हैं, तो इनके लिए कुछ एक चीज आप एज अ गाइड, एज अ मेंटर, आप इनको भी कुछ एक अपनी तरफ से इंस्ट्रक्शन कह लो, हिदायत कह लो कि क्या करना है और क्या नहीं करना है। क्या करना है, क्या और करना है, तो फेथ, इसमें मैं ऐड ऑन करना चाहूंगा कि मोबाइल फोन का कितना उपयोग करें और कितना ना करें, उसके ऊपर भी फाइनली कुछ बोल के जो है वी विल बी कंक्लूडिंग दिस सेशन।
तो अपने ऊपर कॉन्फिडेंस रख रहे हैं तो फिर सब बढ़िया है। अगर अपना कॉन्फिडेंस लूज हो गया अपने आप से तो बाकी तो करेंगे नहीं। तो अपने ऊपर कॉन्फिडेंस रखिए, अपने आप को मोटिवेट करिए। मैं थोड़े दिन पहले, मैं सब जगह यही कह रही हूँ कि मैंने थोड़े दिन पहले एक कोट पढ़ा था कि गॉड्स रिजेक्शन इज अ रीडायरेक्शन, कि पहले वाली रिजेक्शन थी तो कहीं ना कहीं वो आपको अच्छी जगह ही पहुंचाएंगे, बस आप अपने एफर्ट्स मत छोड़िए। और जहां आपको सीखने को मिल रहा है, जहां जिससे जो कुछ सीखने को मिल रहा है सब सीखिए, सर जो सिखा रहे हैं और पी जाइए। क्योंकि घड़ा होता है ना, अगर उसमें थोड़ी सी जगह है ना तो वो चीज एक्सेप्ट करने को तैयार है। अगर आप सोचेंगे कि आप ऊपर तक भर गए तो वो बाहर ही जाएगी चीज, अंदर नहीं आएगी। तो उसको अंदर लीजिए, पूरी कोशिश करिए, कैसे कर रहे हैं पूरा एफर्ट लगा दीजिए, सूनर और लेटर वो चीज आएगी आएगी। बीच में थोड़ा फ्रस्ट्रेटिंग हो जाता है, आई नो कि मैं भी हुई हूँ बीच में फ्रस्ट्रेट कि भाई कुछ नहीं होता, कुछ नहीं कर पा रहे, छोड़ो परे। पर एक पॉइंट आएगा, नहीं यार करना है करना है करना है, और अगर करना है तो फिर करना ही है, फिर कोई ऑप्शन ही नहीं है आपके पास। और सर ने मुझे कहा मोबाइल के लिए, मोबाइल के लिए आप इसको यूज करिए आर्टिकल्स पढ़ने के लिए, और न्यूज़ सुन लीजिएगा, थोड़ा इजी हो जाता है। मैंने थोड़ा लेट शुरू किया, आप थोड़ा जल्दी शुरू कर दीजिए। और वीडियोस आप जो देख रहे हैं वो उनको कोशिश करिए, अगर आप स्टडी वीडियोस देख रहे हैं तो अपने नोट्स बना लीजिए उसको देख के। इसके अलावा मोबाइल में अगर आप लेजर एक्टिविटी लिए कर रहे हैं तो कुछ कॉमेडी देखिएगा, उससे माइंड ना थोड़ा डाइवर्ट रहता है और एक्टिव रहता है, वो ज्यादा बेटर रहता है रादर देन पूरा दिन उस पे कुछ ना कुछ देखने से। ये चार चीजें आप करेंगे तो एक्टिव भी रहेंगे और कुछ ना कुछ लर्न करने को भी मिलता रहेगा।